फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल अर्पितास किचन कॉर्नर में। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं काढ़ा। तो काढ़ा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ये अदरक लिया है, ये नींबू लिया है, ये हल्दी है, ये काला नमक है, ये ब्लैक पेपर है, ये अड़ुसिन है और ये तुलसी है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले हम ये पानी लेंगे। अब हम इस तपेली को गैस पर रख देंगे और गैस स्टार्ट कर देंगे। आज गैस की मीडियम रखनी है। पहले हम पानी को गर्म होने देंगे थोड़ा सा। तो हम पहले अड़ुसिन और तुलसी के पत्ते डाल देते हैं। और इसको अच्छी तरह से मिला देते हैं। अब हम इसमें थोड़ी आंच हम फास्ट कर देते हैं। अब हम इसमें काला नमक डालेंगे थोड़ा सा। अब हम ब्लैक पेपर डालेंगे। ये इतने सारा है, वो सब डाल दूंगी। अब हम इसे हिला देते हैं। गैस की आंच ज़रा थोड़ी तेज कर देते हैं। फ्रेंड्स, अब हम अदरक छील के डालेंगे। गैस की आंच ज़रा स्लो कर देते हैं। तो मैंने अदरक छीन के डाल दिया है। अब इसे हिला देते हैं अच्छी तरह से। अब इसे उबालने देते हैं 5 मिनट तक। फ्रेंड्स, हमें याद रखना है कि इस पानी को हमें इतना उबालना है कि इसे उबल के ये आधा ना हो जाए। तो आप देख रहे हैं हमारा ये काढ़ा बनके रेडी हो चुका है। अब हम इसे ग्लास में निकाल देते हैं। गैस ऑफ कर देते हैं। आप देख सकते हैं इसका कलर। अब हम इसमें आधा नींबू निचोएंगे। इतना नींबू और बाद में थोड़ी ये हल्दी डालेंगे। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं। तो ये हमारा काढ़ा बनकर रेडी हो चुका है। अब ये पीने के लिए बिल्कुल भी रेडी है। तो दोस्तों, आपको ये काढ़ा पीने से आपका इम्यूनिटी पावर बढ़ेगा। ये जो कोरोना का प्रॉब्लम चल रहा है उसमें आपको बहुत ही हेल्पफुल रहेगा ये काढ़ा। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा फ्रेंड्स, ये कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। तो ये वीडियो हमारा पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।